दोस्तों, बड़ी दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि बिहार में गरीबों पर जुल्म ज्यादती किया जा रहा है। गरीबों के घरों पर बलडोजर चलाया जा रहा है और उनको परेशान किया जा रहा है। आप देखिए इस वीडियो में असदुद्दीन साहब क्या कह रहे हैं। अरे बीजेपी वालों, बेशर्मो, देखो ये दलितों पर जुल्म हो रहा है। ये तुम जुल्म कर रहे हो। अरे जाओ ना, चीन को भगाओ जो हमारी 2000 स्क्वायर किलोमीटर जमीन पे कब्जा करके बैठा है। वहां पर जाकर हिम्मत दिखाओ, हम भी तुम्हारे साथ आएंगे।